हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ड्रीम योगा ब्लॉक किट की, जो कि हमारे पास होंडा की 101% जेन्युइन है। आइए यदि इसकी हम एमआरपी की बात करें तो दोस्तों 3042 एमआरपी है और मैन्युफैक्चरिंग दिसंबर 2021 का है। अब आइए इसे हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं दोस्तों। जैसे हम बॉक्स को ओपन करते हैं, सबसे पहले हमें मिलती है ये पैकिंग, जिसे हम हेड पैकिंग बोलते हैं और ब्लॉक पैकिंग। अब इसके बाद दोस्तों हम ओपन करते हैं तो हमें ये रिंग मिलता है होंडा कंपनी द्वारा K14 पार्ट नंबर से। ये इसको साइड में करते हैं, इसमें पिस्टन वगैरह होगा और ये ब्लॉक बॉक्स खाली है। आइए इसमें हम देख लेते हैं। पहले हम ब्लॉक का अनबॉक्सिंग करते हैं। बॉक्स को जैसे ही ओपन करते हैं दोस्तों, इसमें हमें ब्लॉक मिलता है। इसे हम ओपन कर लेते हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से पैकेजिंग है, जैसा कि आप देख रहे हैं, बबल वबल में आता है। अनबॉक्सिंग करने के बाद दोस्तों, जैसा कि इसमें देख रहे हैं कि ये हमारा ब्लॉक है, जो कि होंडा का 101% जेन्युइन है। काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का है, जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों। आइए इसके अलावा देखते हैं क्या क्या कंपनी प्रोवाइड कराती है। जैसे इसे हम ओपन करते हैं, हमें इसमें पहले तो पिस्टन मिल जाता है, बाकी ये खाली है। ये हमारा पिस्टन है, तो देख सकते हैं ये हमारा पिस्टन है। अब आइए इसकी बात करें दोस्तों, इसमें ये डाबल किट, गजर पिन और ये साइलेंसर बूस्ट और ये लॉक। आइए इसे भी हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, ये डाबल किट होती है, डाबल किट बोलते हैं। ये साइलेंसर छल्ला पैकिंग बोलते हैं, और ये गजर पिन और ये लॉक। इसके बाद यदि हम रिंग की बात करें दोस्तों, ये हमें रिंग मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, हमें होंडा कंपनी द्वारा ब्लॉक किट में यही प्रोवाइड कराती है। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और हमें आगे बढ़ने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करते रहें।